फ्रेंड्स, मेरा नाम है करण और टीडी इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम कुछ बनाने वाले नहीं है। आज मैं एक अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, ये है एक कीबोर्ड। तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए मैंने ये कीबोर्ड मंगाया था। तो फ्रेंड्स, ये जेब्रॉनिक्स का कीबोर्ड है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मुझे पड़ गया था 225 रुपये का, सारा लगा करके वो कूपन छूपन। तो फ्रेंड्स, ये मुझे बहुत चीप में मिल गया। तो फ्रेंड्स, ये मैंने शॉपई से मंगाया, शॉपी। फ्रेंड्स, अभी उस पर सेल चल रही थी, फ्री शिपिंग, बड़े सारे कूपन। तो फ्रेंड्स, मैंने कहा कि एक मंगा लेते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स मेरी टाइपिंग एकदम शून्य है। शून्य मतलब इतनी भी कहीं गुजरी नहीं है, टाइपिंग ठीक ठाक है मेरी। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि इसे मंगा लेते, थोड़ी टाइपिंग की स्पीड को थोड़ा बढ़ा लेंगे। फ्रेंड्स, चलिए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं, ज़्यादा काम नो बकवास। फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से पैकिंग है इसकी, देख सकते हैं। ये गत्ता है, ये इसको साइड में रखते हैं। और ये रहा हमारा मेन, ये बबल रैप में आया है। तो फ्रेंड्स, कीबोर्ड का कवर तो बहुत अच्छा दिख रहा है, देख सकते हैं। पर जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग है। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से अनबॉक्स करते हैं। मैं भी बड़ा एक्साइटेड हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने यूएसबी वाला मंगाया था, क्योंकि मैंने फ़ोन के साथ इसे कनेक्ट करके भी चला सकते हैं। तो मैंने कहा यूएसबी वाला ले लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यही है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, इसका एक ये बार आ गया था। मैं इसे लगा देता हूँ वापस। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे लगा दिया। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, ये देखने में बहुत मस्त लग रहा है, बहुत अच्छा है देखने में। तो चलिए फ्रेंड्स, टाइम ना बर्बाद करते हुए इसकी टेस्टिंग पे आते हैं। तो फ्रेंड्स, टेस्टिंग करने के लिए मेरे पास एक ये OTG केबल है और एक ये फ़ोन है। तो फ्रेंड्स, अब मैं मोबाइल में ये नोट बनाने वाला मैंने ये ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका टाइटल गलती से दब गया था, तो अब ये OTG केबल को फ़ोन में लगा देते हैं और गत्ता ही काम आएगा हमारे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, मैंने कनेक्ट कर दिया। और फ्रेंड्स, अगर मैं अपना नाम लिखता हूँ यहाँ पर, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये टाइपिंग कर रहा है, देख सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर, सारी चीज़ें काम करी है इसकी, देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसके सारे बटन अच्छे से काम करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये कीबोर्ड ख़रीदना है तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जा कर के चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड्स।